नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि बीएचपी और टॉर्क क्या होता है। दोस्तों ये एक सवाल है, ये हर एक व्हीकल के अंदर आप लोगों को मिलेगा। टॉर्क क्या होता है, बीएचपी क्या होता है और स्पीड क्या एक्चुअली में क्या मायने रखती है, आरपीएम क्या होता है। ये सभी बातें जो हैं आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं टॉर्क की। तो टॉर्क क्या होता है? टॉर्क होता है कि ये मान के चलिए कि एक प्रकार का फोर्स होता है जो कि इंजन को सबसे पहले घुमाने का प्रयास करवाता है। यानी कि हम लोग कह सकते हैं जैसे कि आप लोग एक ट्रक लें, ठीक है, बड़ा वाला ट्रक लें और उस ट्रक को वेट से भर दें, पूरा वेट से भर दें, टन जो है 40 टन 50 टन से भर दें। उसके बाद में क्या होगा, जब ट्रक जो है वो स्टार्ट होगा तो उस लोड को उठाने के लिए हम लोगों को सबसे ज़्यादा टॉर्क चाहिए होता है ताकि वो उस वेट को उठा ले। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो टॉर्क जो है वो उस ट्रक को स्पीड से ले जाएगा। तो ठीक है, तो मैंने सिर्फ इतना आप लोगों को कहा है कि जो टॉर्क होता है वो क्या काम करता है, लोड को एक बार इंजन को घुमाने का प्रयास करवाता है। तो जितना ज़्यादा टॉर्क होगा उतना ज़्यादा उन गाड़ियों के लिए अच्छा है जिनके लिए जो लोडेड हैं और वो आसानी से रोड पे थोड़ी बहुत चल सकें या खिसक सकें। तो मैं ये कहूँगा कि टॉर्क का मतलब सिर्फ इतना है कि आप लोगों का वो फर्स्ट प्रेशर जो कि गाड़ी के इंजन को घुमाने का प्रयास करता है और लोड को उठाकर आगे तक ले जाता है। लेकिन हम लोग बात करते हैं आरपीएम के ऊपर। यहाँ पर आप लोगों के पास जब भी आप लोग कार खरीदते हैं या गाड़ी खरीदते हैं तो वहाँ पर लिखा होता है मैक्सिमम पावर और मैक्सिमम टॉर्क। यहाँ पर लिखा होता है मैक्सिमम पावर होता है बीएचपी एट आरपीएम और मैक्सिमम टॉर्क होता है आप लोगों का एनएम पर आरपीएम। एनएम का मतलब होता है न्यूटन मीटर पर आरपीएम, राउंड पर मिनट, कितने राउंड जो है निकाल सकता है। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर बीएचपी की। पहले टॉर्क मैंने बता दिया कि कितना फोर्स कितना घुमाता है इंजन को फर्स्ट में ही ताकि वो लोड उठाकर ले जाए। अब हम लोग बात करते हैं बीएचपी की, यानी कि पावर की। पावर होता है छोटी गाड़ियों के अंदर ताकि वो सड़क के ऊपर या रोड के ऊपर दौड़ सके एकदम तेज गति से। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि जो ट्रक होते हैं वो गाड़ी जो है वो दौड़ते नहीं है, मतलब इतनी स्पीड नहीं होती उनमें, क्योंकि उनमें ज़्यादा टॉर्क जरूर होता है लेकिन स्पीड नहीं होती। क्योंकि जो स्पीड अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग मैक्सिमम पावर वाली गाड़ियां लीजिए, और अगर आप लोगों को भारी भरकम लोड उठाना है तो आप लोगों को टॉर्क जो है वो सबसे ज़्यादा लेना होगा आरपीएम के ऊपर। तो ये दोनों जो है कंफ्यूजिंग टर्म्स हैं, लेकिन आप लोगों को समझने लायक जो है आप लोगों को समझना होगा, ठीक है। तो मैक्सिमम पावर अगर आप लोगों को देखना है तो मैं चलिए आप लोगों को दिखाई देता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मैक्सिमम पावर बीएचपी पर आरपीएम, ये वरना 1.6 CRDI SX का ओवरव्यू है। यहाँ पर मैक्सिमम पावर जो है बीएचपी एट द रेट आरपीएम 126 बीएचपी 4000 आरपीएम पर है, और मैक्सिमम टॉर्क है यहाँ पर 260 न्यूटन मीटर और 1500 आरपीएम। इसका मतलब ये है कि ये जब टॉर्क की बात पहले करते हैं कि 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क लगा सकता है 1500 आरपीएम के ऊपर। मतलब राउंड पर मिनट का मतलब ये होता है कि आप लोगों का जो इंजन है वो 1500 आरपीएम पे घूमेगा और इतना लोड आप लोगों का उठा सकता है। जबकि जो मैक्सिमम पावर है वो देखिए 126 बीएचपी है 4000 आरपीएम के साथ, मतलब इतना हॉर्स पावर वो जनरेट कर सकता है। तो ये गाड़ी दौड़ने लायक है। इसका मतलब है थोड़ा वेट भी उठा सकती है, वेट भी उठाकर दौड़ भी सकती है। तो दोनों इस गाड़ी के अंदर खूबियां हैं। तो न्यूटन मीटर बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों, 216 Nm बहुत ज़्यादा होता है 1500 आरपीएम के ऊपर। तो मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि ये गाड़ी जो है थोड़ा वेट उठा भी सकती है और दौड़ भी सकती है, दोनों इसमें पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइए। टॉर्क सिर्फ इतना है जो फर्स्ट पावर आप लोगों को जनरेट होता है कि लोड के साथ गाड़ी इंजन को घुमा पाती है या नहीं, और बीएचपी सिर्फ इतना है कि आप लोगों की स्पीड से गाड़ी दौड़ पाएगी या नहीं, वो स्पीड होती है। यानी 4000 आरपीएम के ऊपर अगर गाड़ी दौड़ रही है तो इसका मतलब स्पीड जो है वो तेज मिलेगी आप लोगों को। 126 bhp जो है वो हॉर्स पावर जनरेट करती है।
तो ब्रेक हॉर्स पावर जनरेट करती है। ये BHP और HP में भी डिफरेंस होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा माइनर होता है, तो आज डिस्कस नहीं करेंगे, फर्दर वीडियो के अंदर आप लोगों को डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार आप लोग गाड़ी खरीदें और टॉर्क और मैक्सिमम पावर को देखकर आप लोग गाड़ी जरूर खरीद सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।